हेलो दोस्तों, ये है एक क्यूट सा डॉगी जो बना है स्पा का वीआईपी क्लाइंट। बबल बाथ चल रहा है, फर मसाज ऑन पॉइंट और शीट मास्क लगाकर फुल रिलैक्सेशन मोड में। ऐसी लग्जरी लाइफ देखकर लगता है हम ह्यूमन भी लाइन में लग जाएंगे। टेल वैगिंग वाइब्स गारंटी। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें।